दोस्तों ध्यान से उठिए, 21 3 से क्या संबंध है और 574 से क्वेश्चन में क्या संबंध है। इसमें लॉजिक लगाएंगे, लॉजिक लगा रहे हैं। क्या करेंगे 21 में क्या करेंगे, 21 में 7 से भाग करेंगे तो 7 3 21, 3 आलिम जाएगा, 3 मिल जा रहा है। वैसे ही 574 में 7 से भाग करेंगे, 7 से भाग करेंगे, 7 8 56, 8 बार में जाएगा, 7 8 56, 7 8 1 47 14, तो हो जाएगा 7 दूनी 14। हमारा 2 आलिम जाएगा तो 82, तो ऑप्शन नंबर सी यही हमारा आंसर होता है। क्वेश्चन में जगह हो जाएगा 82, यही हमारा आंसर होगा। ऐसे वीडियो पाने के चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।